الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم وكرم حاضرين مجلس اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم اصول الثلاثہ و ادلتہا دین کے بنیادی تین مسائل اور ان کی دلیلیں اس اہم کتاب کے شرح کے لیے یہاں بیٹھے ہیں. آج اس کتاب کی شرح کی یہ تیسری مجلس ہے. اس سے پہلے جو کتاب آج آپ لوگوں کو تقسیم کی گئی ہے اس حساب سے صفحہ نمبر 17 سے پہلے کی عبارتوں کی ہم شرح کر چکے ہیں. انشاءاللہ آج کا یہ درس صفحہ نمبر 17 سے شروع ہوگا. مصنف رحمہ اللہ نے اس سے پہلے اس اہم مسئلے پر بات شروع کی تھی. فَإِذَا قِيلَ لَكْ بِمَا عَرَفْتَ رَبَّكَ, اگر تم سے کہا جائے کہ تم نے اپنے رب کو کیسے پہچانا. یہ صفحہ نمبر 16 میں دیکھیں, معرفت الہی کے عنوان سے جو لکھا گیا ہے کہ اگر آپ سے استفسار کیا جائے, پوچھا جائے کہ آپ کا رب کون ہے, تو آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب اللہ ہے. پھر اگر آپ سے سوال کیا جائے کہ آپ نے اپنے رب کو کیسے پہچانا, تو کہہ دیجئے کہ اس کی نشانیوں اور اس کی مخلوقات کے ذریعے ہم نے اپنے رب کو پہچانا ہے. اس کی کیا دلیل ہے؟ اس کی تین دلیلیں مصنف نے یہاں پر ذکر کی ہیں. پہلی دلیل, وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرُ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنْ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. یہ پہلی دلیل کہ ہم نے اپنے رب کو کیسے پہچانا. وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ, کہ اللہ رب العالمین کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کیا ہے؟ رات اور دن کا آنا جانا ہے. وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اسی طرح سورج اور چاند اللہ رب العالمین کی نشانیوں میں سے بہت بڑی نشانی ہے. آگے اللہ رب العالمین نے کہا, لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرُ, نہ سورج کی پرستش کرو, سورج کے لیے سجدہ کرو, اور نہ چاند کو سجدہ کرو. وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنْ, بلکہ اس رب کو سجدہ کرو, اس اللہ کو سجدہ کرو جس اللہ نے ان تمام مخلوقات کو پیدا کیا. رات کو, دن کو, سورج کو, چاند کو, ان تمام چیزوں کو جس اللہ نے پیدا کیا ہے اس کے لیے تم سجدہ کرو, مخلوق کے لیے سجدہ نہ کرو. ان کو تم ایہ تعبدون, اگر تم حقیقت میں اسی کی عبادت کرتے ہو. تو یہ آیت دلیل ہے کہ یہ اللہ رب العالمین کی نشانیاں ہیں, مخلوقات ہیں, بڑی بڑی نشانیاں ہیں رات کے اور دن کے آنے جانے میں. اسی طرح سورج اور چاند کی پیدائش میں اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نشانیاں موجود ہیں. آگے اللہ رب العالمین نے آگے جو مصنف نے دوسری دلیل ذکر کی ہے وہ قرآن کریم کی یہ آیت ہے, اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار ويطلبه حثيثا والقمر والنجوم مسخرات بامره الا له الخلق والامر تبارك الله رب العالمين. اس آیت کے اندر بھی اسی دلیل کا تذکرہ ہے جو اس سے پہلی والی آیت کے اندر گزرا. اس آیت میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے, ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض, تمہارا رب جس نے آسمان اور زمین کو 6 دن کے اندر, پھر وہ اپنے عرش پر مستوی ہوا, جلوہ فرما ہوا. یغشی اللیل النہار ویطلبہ حثیثا, اللہ رب العالمین کی ہی ذات ہے جو رات کو دن پر ڈھانک دیتا ہے. یطلبہ حثیثا, اور پھر یہ دن رات کے پیچھے بھاگتا چلا جاتا ہے, دوڑتا ہوا چلا جاتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آگے کہا, والقمر والنجوم مسخرات بامری,
चांद और सितारे ये सब के सब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किए हैं और उसी के हुक्म के ये ताबे हैं, मुसख्खर हैं। मुसख्खर कहते हैं ताबे को, कि ये सब के सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम के और ताबे हैं। अला लहुल खल्क वल अम्र, पैदा करना और हुक्म देना ये सब के सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है। तबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, बड़ी बाबरकत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात जो सारे जहानों का मालिक और परवरदिगार है। इन दो आयतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी निशानियों का तज़किरा किया कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इन बड़ी बड़ी निशानियों पर तुम गौर व फिक्र करोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को पहचान लोगे। आगे तीसरी जो दलील मुसन्निफ ने जिक्र की है, या अय्युहन नास उबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ऐ लोगों तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की, तुम्हारे जो रब हैं उसकी इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। और सिर्फ तुम्हें पैदा नहीं किया बल्कि तुमसे पहले के जो लोग हैं उनको भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया ताकि तुम मुत्तकियों पर हिज़गार हो जाओ। अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ा फिराशा वस्समाअ बिनाअ, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ही जात है जिसने जमीन को तुम्हारे लिए बिछौना बना दिया। तुम्हारे लिए जमीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फर्श और बिछौने की शक्ल में बना दिया और आसमान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने छत की शक्ल में तुम्हारे लिए बना दिया। وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, और आसमान से उसने पानी बरसाया, فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ, और उस पानी के जरिए बेशुमार अलग अलग अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फल और फ्रूट्स तुम्हारे लिए क्या किए, पैदा किए। فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, जब इन तमाम नेमतों का खालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है तो उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। मुसन्निफ ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत कैसे हासिल की जाए उसके लिए ये तीन दलीलें जिक्र की हैं। तीनों दलीलों पर आप गौर करें पाएंगे कि इन आयतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोगों से अपनी इबादत का मुतालबा किया है कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। क्यों? क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही हर चीज का खालिक है। जमीन और आसमान का खालिक है अल्लाह, रात और दिन का खालिक है, सूरज और चांद का खालिक है। ये तमाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की बड़ी बड़ी निशानियां हैं। बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारा भी खालिक है, तुमसे पहले जो लोग गुजर चुके उनका भी अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक है। इन तमाम आयतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी सिफत तखलीक को दलील बनाया है। ये ऐसी सिफत है जिसका इनकार कोई भी अकलमंद शख्स नहीं कर सकता, चाहे वो मुसलमान हो या चाहे गैर मुस्लिम हो। उससे पूछे कि इन तमाम चीजों को किसने पैदा किया, तुम्हें किसने पैदा किया, तो वो ये मानने पर मजबूर होगा कि अल्लाह के सिवा कोई ऐसी जात नहीं जिसके अंदर पैदा करने की कुदरत हो। इसलिए अहले मक्का को, कुफार मुशरिकीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी वहदानियत के लिए जो अकली दलीलें दी हैं उनमें सबसे ज्यादा जिस दलील पर कुरान में अल्लाह ताला ने तरकीज किया है वो कौन सी दलील है? पैदा करने की सिफत, तखलीक की सिफत। क्योंकि अहले मक्का भी या कोई भी दुनिया का ऐसा शख्स जो अकल की नेमत से महरूम नहीं है, जिसको अल्लाह ताला ने अकल की नेमत से नवाजा है और जर्रा बराबर भी उसके दिल में इंसाफ मौजूद है, वो ये मानने पर, तस्लीम करने पर मजबूर होगा कि अल्लाह के सिवा कोई खालिक नहीं है। इसलिए पहली आयत जो नाजिल हुई अल्लाह के रसूल पर गारे हिरा में वो कौन सी आयत थी? इक्रा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, उस रब के नाम से पढ़ो जिसने पैदा किया है। ये पैदा करने की ताकत अल्लाह के अलावा किसी के पास नहीं है। बाद आयतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चैलेंज किया है कि जिनको तुम अपना माबूद समझते हो, जिनकी परस्तिश करते हो, इबादत करते हो, सजदा करते हो जिनके सामने, उनसे मुतालबा करो क्या वो एक मक्खी तक पैदा कर सकते हैं? एक मक्खी तक वो पैदा नहीं कर सकते।
जब उनके पास एक मक्खी तक पैदा करने की ताकत नहीं है तो आखिर कैसे वो इबादत का मुस्तहिक हो सकते हैं? जो मक्खी तक पैदा नहीं कर सकते बल्कि खुद वो मखलूक है, खालिक नहीं है, तो एक मखलूक कैसे आखिर इबादत का मुस्तहिक हो सकती है? तो ये ऐसा है जो हर शख्स करती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन दलाइल का मक्की सूरतों के अंदर खुसूसी तौर पर बहुत ज्यादा तज़किरा किया है, क्योंकि मक्का वालों को ये सब के सब क्या थे? गैर मुस्लिमीन थे, ये सब के सब मुशरिक और काफिर थे। उनको किस चीज की जरूरत थी, कैसी दलीलों की जरूरत थी? ऐसी दलीलों की जिनका ताल्लुक अकल से है, जिनका ताल्लुक अकल से है और जिनको कोई झुठला नहीं सकता, इनकार नहीं कर सकता। ये जमीन इतनी बड़ी है, चलते जाएं हमारी उम्र खत्म हो जाएगी, ये जमीन खत्म नहीं होगी। जमीन का कोई खालिक नहीं है, ऐसे ही ये पैदा हो गई, यकीनन इसका कोई खालिक है। ये आसमान और इस आसमान में सूरज चांद सितारे जिनका तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनायतों के अंदर किया है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इंतहाई बड़ी मखलूकात है। ये सूरज जिसे हम देख रहे हैं इस जमीन से कितना बड़ा है? साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक ये सूरज इस जमीन से 13 लाख गुना बड़ा है। यानी इस तरह की और 13 लाख जमीनें होती तो एक सूरज के बराबर हो सकती थी। उस सूरज का भी खालिक कौन है? अल्लाह रब्बुल आलमीन है। ये सूरज भी अल्लाह की सबसे बड़ी मखलूक नहीं है, इससे भी बड़ी बड़ी मखलूकात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा की है। एक सैयारा है जिसकी दरियाफ्त की है साइंसदानों ने, आप गूगल सर्च करें VY कैरिस माजूरिस लिखकर, साइंसदानों के दावे के मुताबिक ये सैयारा सूरज से भी 9 बिलियन गुना बड़ा है। उसका भी खालिक कौन है? उसका भी खालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन। जो इन तमाम बड़ी बड़ी मखलूकात का खालिक हो वो कितना बड़ा होगा? इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी शरीयत के अंदर रोजमर्रा के जो अमाल हमारे साथ जोड़ दिया है उनमें से एक अहम अमल क्या है? इस बात का अपनी जबान से सैकड़ों बार इकरार करना कि अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। हर मुसलमान ये लफ्ज रोजाना अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कितनी बार कहता है? तकरीबन 300 बार इस कलमे को हम रोजाना दोहराते हैं। अजान होगी अभी, क्या कहेगा मुअज्जिन? अल्लाहु अकबर से शुरुआत करेगा। अजान के अंदर ही कितनी बार अल्लाह अकबर का जुमला आता है, गौर करें। फिर नमाज शुरू होगी, उसमें भी अल्लाह अकबर करके नमाज की शुरुआत, एक रुकन से दूसरे रुकन में मुंतकिल होना हो फिर अल्लाह अकबर, नमाज खत्म हुई 33 मरतबा सुभान अल्लाह, फिर अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अल्लाह अकबर। इस तरह 5 नमाजों के अंदर और अजान के अंदर ही सिर्फ, इसी तरह सोते वक्त भी यही अज़कार है सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर। एक इंसान इस कलमे को 1-2 मर्तबा नहीं तकरीबन 300 मर्तबा अपनी जबान से दोहराता है। क्या इसके पीछे अल्लाह का कोई मकसद नहीं है? ऐसे ही हमारी जिंदगी के साथ अल्लाह ने इस कलमे को जोड़ दिया? यकीनन इसके पीछे बहुत अजीम मकसद है कि उस रब को इंसान ना भूल जाए कि उसकी किबरियाई एक तरफ है और बाकी जितनी मखलूकात है उस अल्लाह के सामने हेच है, कोई उसकी हैसियत ही नहीं। इंसान की क्या हैसियत है? इंतहाई लाचार, बेबस। एक जमाना ऐसा गुजरा जिसमें उसका कोई नामो निशान नहीं था। अल्लाह ताला ने इंसान हीन मिन दहरी लम यकुन शय्यन मज़कूरा। एक इंसान पर जमाना ऐसा गुजरा है जिसमें उसका कोई नामो निशान तक नहीं था। वही इंसान मां के पेट में नुतफे की शक्ल में रहता है, आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होता है और फिर इस दुनिया में तशरीफ लाता है। मां के पेट के अंदर सब हम लोग उसी मरहले से गुजर कर आए हैं, चाहे दुनिया के अंदर कोई कितना ही बड़ा बादशाह क्यों ना हो जाए वो भी इसी मरहले से गुजर कर दुनिया में आता है। इंतहाई लाचार, बेबस, यहां तक कि मां भी अगर चाहे तो उस बच्चे को कोई नफा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। वहां पर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे रिज्क का कितना बेहतरीन बंदोबस्त कर रखा था। एक बच्चा दुनिया में आता है,
कोई दूसरी गजा वो ले नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन दो साल तक के लिए मां के पेशाब के अंदर उसके रिस्क का बंदोबस्त कर देता है। ये जो बेहतरीन सिस्टम से हर चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखा हुआ है, सुन अल्लाह अल्लज़ी अत्कना कुल्ल शय, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की कारीगरी को देखो, बनावट को देखो, कि हर चीज को अल्लाह ने इत्कान के साथ पैदा किया। क्या इन तमाम चीजों में अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत की दलील मौजूद नहीं है? ये जो साइंसदानों की तहकीक है, जिन चीजों का बाद चीजों का तज़किरा किया गया, ये पूरी तहकीक कहां तक महदूद है? सिर्फ एक आसमान और एक जमीन के अंदर। बस इस जमीन के बाद और भी छह जमीनें, इस आसमान के अलावा और छह आसमान हैं जिनका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर किया है। अभी जैसे आपके सामने जो आयत गुजरी उसके अंदर भी इसका तज़किरा है। इन तमाम आसमानों में और जमीनों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कुछ रखा है, किसी ने देखा? किसी के पास ये ताकत है कि इस आसमान को सुराख करके दूसरे आसमान तक पहुंचे? मुमकिन है? मेराज के सफर में सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर ये वाकया तफसील के साथ मौजूद है। अल्लाह के रसूल को जब मेराज में, मेराज की रात सातवें आसमान के ऊपर ले जाया गया, सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर सही सनद से मौजूद है। जब पहले आसमान पर पहुंचे, जिब्रील अमीन ने दस्तक दी और क्या कहा? वहां के हारिस ने, चौकीदार और गेटमैन ने, आपके साथ कौन है? कहा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह है। सवाल किया गया, क्या आने की इजाजत मिली है? कहा कि हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ही बुलावा आया है। तब गेट खोला गया आसमान का और अल्लाह के रसूल और जिब्रील अमीन दूसरे आसमान पर पहुंचे। ये वहां पर चौकीदारी है कि कोई अपनी मर्जी से दूसरे आसमान तक नहीं पहुंच सकता। क्या किसी इंसान के बस की बात है, किसी साइंसदान की बस की बात है कि वो दूसरे आसमान तक पहुंच जाए? ये जितनी तहकीकात इंसान की है वो सिर्फ एक आसमान और एक जमीन तक महदूद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इसी चीज की तरफ इशारा किया है, फला उक्सिमु बिमा तुबसिरून वमा ला तुबसिरून, कसम उन चीजों की जिनको तुमने देखा है और उन चीजों की भी जिनको तुमने देखा ही नहीं। जिनको हमने देखा नहीं वो इससे कहीं ज्यादा है। और इन्हीं सातों आसमानों और जमीनों को अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन अपनी मुट्ठी में ले लेंगे। والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه, قران کریم کے اندر اللہ نے تذکرہ کیا ہے کہ یہ پوری زمین اللہ کی مٹھی میں ہوں گی, یہ ساتوں آسمان اللہ رب العالمین کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے۔ یوم نطوی السماء كطی السجل للكتب, جس طرح رجسٹر کو لپیٹا جاتا ہے یہ اللہ رب العالمین آسمانوں کو لپیٹ دیں گے۔ یہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے, और कोई उस रब को छोड़कर किसी मखलूक की इबादत करे तो क्या यह अकल इस चीज को कबूल कर सकती है? जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अकल की नेमत से नवाजा है और जर्रा बराबर भी इंसाफ उसके पास मौजूद है, इतनी अकली दलीलें मौजूद हैं जो इंसान रोजाना मुशाहदा करता है, लेकिन इसके बावजूद इन अकली दलाइल की खिलाफ वर्जी करते रहता है और कुफ्र और शिर्क की तारीकियों में जिंदगी गुजारता है। तो इन अकली दलाइल के जरिए एक इंसान आसानी से अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत को हासिल कर सकता है। इसी चीज को मुसन्निफ ने यहां पर जिक्र किया कि इस तरीके से हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत हासिल कर सकते हैं। आगे क्या फरमाया, और रब्बुल महबूद, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही इबादत का मुस्तहिक है। यहां उर्दू तर्जुमे में सफा नंबर 18 में देखें, आयत से पहले वर्रब्बुल महबूद के, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ही तमाम चीजों को पैदा किया तो इबादत का मुस्तहिक भी फकत और फकत वही हो सकता है, उसके अलावा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं हो सकता। और फिर उसके बाद इस आयत का तज़किरा किया इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह। इस आयत की तफसीर बयान करते हुए कहते हैं, अल खालिक लिहादिहिल अशिया वल मुस्तहिक लिल इबादा,
जिन जिस जात ने इन तमाम चीजों को पैदा किया, जमीन को, आसमान को, चांद को, सितारे को, रात और दिन को, और इन बड़ी बड़ी मखलूकात को पैदा किया, उसके अलावा कोई दूसरा इबादत का मुस्तहिक नहीं हो सकता। जब वही खालिक है तो इबादत का मुस्तहिक भी फकत और फकत वही हो सकता है। इस तरह की अकली दलीलें कुरान करीम के अंदर भरी पड़ी है, बेशुमार है। तकरीबन हर मक्की सूरत के अंदर, जो सूरह मक्का मुकर्रमा के अंदर नाजिल हुई है, इस तरह की दलीलों का भरमार आप पाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन सूरतों के अंदर उन दलाइल का तज़किरा किया है कि एक गैर मुस्लिम भी, एक काफिर और मुशरिक भी सिर्फ अकल का इस्तेमाल करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत का इकरार किए बगैर उसके पास कोई चारा नहीं है। उसके बाद मुसन्निफ रहमहुल्लाह फरमाते हैं, वो अनवाउल इबादत अल्लती अमर अल्लाह बिहा مثل الإسلام والإيمان والإحسان ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله تعالى والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر والدليل قوله تعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون। अब तक जो चीजें मुसन्निफ ने जिक्र की है उनमें क्या है कि हमें सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, क्योंकि वही हमारा रब है, वही हमारा खालिक है, और हर चीज का खालिक वही है। जब वही खालिक है तो इबादत का मुस्तहिक भी वही है। अब इबादत अल्लाह की कैसे की जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत आखिर उसकी क्या क्या किस्में हैं, कुछ इबादत के बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए कि इस तरह अल्लाह की इबादत हम कर सकते हैं, ये अल्लाह की इबादत एक है, ये अल्लाह की इबादत है। तो मुसन्निफ अब आगे इबादत के अकसाम को बयान कर रहे हैं। इबादत के अकसाम को दो तरह मुसन्निफ ने बयान किया है, एक बार इजमालन बयान किया है, एक बार बितफसील बयान किया है। इजमालन तीन इबादतों का तज़किरा किया है, पहली इबादत इस्लाम, फिर ईमान और इहसान। इसी को तफसील के साथ मुसन्निफ ने बयान किया है आगे 14 इबादतों का तज़किरा किया है। चुनांचे यहां पर देखें उर्दू तर्जुमे में, अल्लाह ताला ने जिन अनवा व अकसाम की इबादत को बजा लाने का हुक्म दिया है, मसलन इस्लाम, ईमान और इहसान। इस्लाम, ईमान और इहसान ये इजमालन बयान किया है। ये तीन तरह के, यानी इस्लाम के अंदर, ईमान के अंदर और एहसान के अंदर इबादत की तमाम किस्में शामिल हो जाती हैं। जैसे कि अल्लाह के रसूल ने इस्लाम की तफसीर क्या की है, इस्लाम के 5 अरकान हैं, कलमा शहादत, नमाज, रोजा, हज और ज़कात। तो इस्लाम के अंदर ये तमाम चीजें आ जाती हैं, फिर उसकी भी बहुत सारी अकसाम आगे निकलती हैं। तो इजमालन तीन इबादतों का तज़किरा किया और फिर आगे बितफसील 14 इबादतों का तज़किरा किया है। चुनांचे फरमाते हैं, दुआ, खौफ, उम्मीद, रजा, तवक्कुल, रगबत, रहबत, खुशु, खशियत, इस्तियानत, इस्तियादा, इस्तिगाथा, ज़बह, कुर्बानी, नजर व मिन्नत, ये तमाम कितनी इबादतें हुई, कुल 14 इबादतें हुई। इंशाल्लाह आगे हम अभी तफसील के साथ बयान करेंगे एक एक इबादत के बारे में, और उसकी दलील भी अभी जिक्र करेंगे इंशाल्लाह आपके सामने। तो इन तमाम इबादतों के बजा लाने का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें हुक्म दिया है। ये सब की सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ ही मखसूस इबादतें हैं। इन जिन 14 इबादतों का मुसन्निफ ने तज़किरा किया है, इनमें से कोई भी इबादत अल्लाह के अलावा अगर दूसरे के लिए की गई तो यही क्या है, शिर्क है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हर गुनाह को माफ कर देता, सिवाय शिर्क के, शिर्क का गुनाह अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी माफ नहीं करता है। इसलिए इन इबादतों के बारे में जानने की जरूरत है और सिर्फ उसी रब के लिए इन इबादतों को मखसूस करने की जरूरत है।
इसकी क्या दलील है? इसकी दलील अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये कौल है, व अन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअल्लाह अहदा, कि ये मस्जिदें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, लिहाजा इनमें अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो। फला तदउ, दुआ के माने गुज़श्ता दर्स में भी बयान किया गया था, दो होते हैं, एक आम माना और एक खास माना। दुआ का आम माना जो है वह है इबादत के माने में, और कुरान करीम के अंदर दुआ का जहां तज़किरा आया है वो इसी आम माने के अंदर है, यानी दुआ किस माने में है? इबादत के माने में। चुनांचे यहां पर अल्लाह ने क्या फरमाया, फला तदउ मअल्लाह अहदा, यानी फला तअबुदु मअल्लाह अहदा, अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो, यानी अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। तो यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अलावा किसी की भी इबादत करने से मना किया है, और इसी को क्या कहते हैं? शिर्क कहते हैं, कि अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की इबादत की जाए। उसके बाद आगे क्या फरमाते हैं, फमन सरफ मिनहा शयन लिगैरिल्लाह फहुवा मुशरिकुन काफिर, अगर कोई इन इबादतों को अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के लिए करता है तो वो क्या होगा? मुशरिक और काफिर ठहरेगा। कोई भी इबादत जर्रा बराबर भी अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के लिए की गई तो उसे ही क्या कहते हैं? शिर्क कहते हैं, और इन इबादतों को अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के लिए करने वाला मुशरिक और काफिर होता है। उसके बाद कहा, वह दलील कौलहु तआला, वमन यदउ मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहू बिह फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिह इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून, इसकी दलील यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, जो अल्लाह के सिवा किसी भी माबूद की परस्तिश करता है जिसकी उसके पास कोई दलील नहीं, तो उसका हिसाब अल्लाह के पास होने वाला है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने डराया है, वईद सुनाई है, कि वो तमाम लोग जो अल्लाह के अलावा किसी दूसरे की परस्तिश करते हैं, किसी दूसरे को अपना माबूद बनाते हैं, इनका हिसाब अल्लाह के पास होने वाला है। यानी इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने डराया है कि इनका अंजाम बड़ा खतरनाक है, अल्लाह के पास हिसाब होने वाला, यानी अंजाम बड़ा इनका खतरनाक है। उसके बाद क्या फरमाया, इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून, इसी को अल्लाह ने कुफर से ताबीर किया कि अल्लाह के सिवा दूसरे की इबादत जो करते हैं ये काफिर है, और काफिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास कभी जाकर कामयाब नहीं हो सकता। उसके बाद मुसन्निफ ने इन इबादतों की तफसील के साथ दलीलें जिक्र की है, कितनी इबादतों का तज़किरा किया है? 14 इबादतों का तज़किरा किया है। इन 14 इबादतों के लिए 16 दलीलें जिक्र की मुसन्निफ ने, कुरान और हदीस से 16 दलीलें जिक्र की है 14 इबादतों के लिए, 14 दलीलें कुरान करीम से और 2 दलीलें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से। चुनांचे फरमाते हैं, वफिल हदीस अद्दुआ व मुखुल इबादा, हदीस के अंदर आता है कि दुआ इबादत का मगज है, अद्दुआ व मुखुल इबादा, दुआ क्या है? इबादत का मगज है। यह हदीस इसी लफ्ज के साथ मशहूर है, लेकिन इसकी सनद सही नहीं है, इसकी सनद ज़ईफ है, ये अल्फाज अल्लाह के रसूल से साबित नहीं है। इस माने में एक दूसरी हदीस है जो कि सही सनद से साबित है, वो लफ्ज है उसका, अद्दुआ हुवल इबादा, कि दुआ ही इबादत है। दुआ ही क्या है? इबादत है। जिस तरह हज के बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया ना, अल हज अराफा, कि हज हकीकत में यौम अराफा के दिन, अराफा के दिन वकूफ का नाम है, कि अराफा के दिन मैदान अराफात में जाकर एक शख्स वकूफ करे, यही असल में हज है। इसी तरह अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अद्दुआ हुवल इबादा, यानी असल इबादत का मंस जो है ये दुआ ही है। तो अद्दुआ मुखुल इबादा ये लफ्ज साबित नहीं है, सही उसकी सनद नहीं मिलती, जो भी सनद है सब ज़ईफ है, लेकिन उसके बिलमुकाबिल एक दूसरी हदीस है जो कि साबित है, और उसके अल्फाज है, अद्दुआओ हुवल इबादा, कि दुआ ही ऐन इबादत है, ये लफ्ज साबित है अल्लाह के रसूल से। उसके बाद मुसन्निफ ने फरमाया, वह दलील कौलहु तआला,
इस बात की दलील के दुआ इबादत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين। यहां पर गौर करें आयत पर, आयत के पहले टुकड़े पर और दूसरे टुकड़े पर। आयत के पहले टुकड़े में अल्लाह ने क्या फरमाया, وقال ربكم ادعوني, तुम्हारा रब फरमाता है कि मुझे पुकारो, उदउनी मुझे पुकारो। इसी पुकार को, इसी दुआ को आगे उसी आयत में अल्लाह ने इबादत कहा है, इन्नल लदीना यस्तकबिरूना अन इबादती। यहां दुआ नहीं कहा, अनदुआई नहीं कहा, बल्कि उसी पुकारने को, उसी दुआ को अल्लाह ने उसी आयत में आगे किससे ताबीर किया है, इबादत से ताबीर किया है। पता चला कि दुआ इबादत को कहते हैं, दुआ ये एंड इबादत है, बल्कि इबादत के अकसाम में सबसे अहम इबादत क्या है, यही दुआ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारना। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल लदीना यस्तकबिरूना अन इबादती, जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं, इराज करते हैं, वो लोग कहां दाखिल होंगे, सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, तो ये तमाम के तमाम लोग जहन्नम के अंदर दाखिल होंगे, और जलील और रुस्वा होकर, ये सब के सब जलील और रुस्वा होकर जहन्नम के अंदर दाखिल होने वाले हैं। उसके बाद फरमाया, वह दलील उल खौफ, और इस बात की दलील के खौफ भी एक इबादत है, ये दूसरी इबादत है। इस बात की दलील क्या है कि खौफ भी इबादत है, फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, इन्नम ذلكم الشيطان يخوف اولياءه فلا تخافوهم وخافوني ان كنتم مؤمنين, कि तुम उनसे ना डरो, किन से, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी भी शख्स से, किसी भी माबूदे बातिला से तुम ना डरो, किन से डरो, वखाफून मुझसे फकत डरो, इन कुंतुम मुमिनीन अगर तुम मुमिन हो। ये आयत इस बात की दलील है कि खौफ एक इबादत है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने जात से डरने का हुक्म दिया है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसका हुक्म दे वो क्या है, वो एक इबादत है। पता चला कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए डरना एक दिल का अमल है, अमल एक आदा व जवारे का भी होता है, इसी तरह कुछ आमाल ऐसे हैं जिनका ताल्लुक किससे है, दिल से है, जिनका ताल्लुक दिल से है। तो अगर ये डर और खौफ अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी दूसरे के लिए हो, ये समझकर कि ये हमें नफा और नुकसान के मालिक है आखिरत के अंदर, ये हमें क्या कर सकते हैं, ये हमें आखिरत के मामले में फायदा पहुंचा सकते हैं या नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो ये डर और खौफ अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के लिए अंजाम देना ये क्या होगा, शिर्क होगा। मतलब कोई कहे कि फला देवी या फला माबूद के लिए अगर मैं चढ़ावा ना चढ़ाऊं, ठीक है, तो ये दुनिया और आखिरत के अंदर मुझे तबाह बर्बाद कर सकते हैं। और इस बारे में एक हदीस भी है, बहुत मशहूर हदीस है कि जो कोई भी रास्ते से गुजरता था क्या करता था, कोई चढ़ावा चढ़ाकर ही गुजर सकता था। आज भी आप पाएंगे रोड रास्ते में चलने वाले बहुत सारे ट्रक ड्राइवरों को कि जब तक वो चढ़ावा नहीं चढ़ाते बाज खास जगहों पर आगे नहीं बढ़ते। अगर हम आगे बढ़ गए बगैर चढ़ावा चढ़ा हुए तो क्या होगा, कोई हादसा हो जाएगा और हम तबाह बर्बाद हो जाएंगे। ये जो खौफ है, इस खौफ का मुस्तहिक फकत और फकत कौन है, फकत और फकत अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है। ये खौफ इबादत है, ये खौफ क्या है, इबादत है। और एक खौफ है दुनियावी खौफ, खौफ की एक किस्म है दुनियावी खौफ, जिसमें मतलब शेर से डरना। दोनों के अंदर फर्क क्या है, जब इंसान मखलूक से डरता है तो उससे भागता है, भागता नहीं भागता, उससे बचता है, उससे भागता है, और जब इंसान किसी से इबादत के तौर पर डरता है तो उससे भागता नहीं, उसकी तरफ झुकता है। इबादत के लिए डरना और बगैर इबादत के लिए डरना,
दोनों में फर्क कैसे करेंगे? इबादत के लिए जब कोई किसी से डरता है तो उससे भागता नहीं है, उसकी तरफ मायल होता है, उसकी तरफ झुकता है। अल्लाह से कोई डरेगा तो अल्लाह की तरफ भागते हुए आएगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने गिड़गिड़ाएगा उसके अजाब से अगर उसको डर हासिल हो जाए तो। इसी तरह किसी देवी देवता के लिए डरेगा तो उससे भागेगा नहीं, उसके पास जाएगा, नजरे मानेगा, चढ़ावा चढ़ाएगा। तो ये क्या है? इबादत है। ये क्या है? इबादत है। और जो ये इबादत है ये अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के लिए करना, इसको शिर्क कहा जाएगा। इसको क्या कहा जाएगा? शिर्क कहा जाएगा। और एक जो डर जाहिरी होती है किसी ऐसी चीज से जो नुकसान पहुंचाने वाली है, जैसे हमने कहा कि शेर से डरना, तो ये शिर्क नहीं है। ये डरना ये शिर्क नहीं है। मखलूक से दो तरह से या किसी भी चीज से दो तरीके से डरा जाता है। अगर इबादत के लिए डरे तो उससे भागेगा नहीं, बल्कि क्या होगा? उसकी तरफ इस डर का असर जो होगा वो उसकी तरफ मायल होगा। ये डर क्या है? इबादत है। और ये डर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक और जेबा है, उसके अलावा किसी दूसरे के लिए अंजाम देना जायज नहीं है। इसी तरह आगे फरमाया वह दलील रजा, उम्मीद करना, यह भी दिल का एक अमल है। उम्मीद करना अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये क्या है? दिल का अमल है। और इस इबादत की वजह से एक इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास अजर व सवाब का मुस्तहिक होता है। इसकी क्या दलील है? अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا। जो शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात की उम्मीद रखता है कि मेरी मुलाकात अल्लाह रब्बुल आलमीन से होगी, ये मुझे पूरी उम्मीद है, तो ये उसके दिल की जो कैफियत है ये इबादत है। और इस इबादत की बिना पर उसे इसका अजर मिलेगा, इस इबादत की बिना पर उसे उसका अजर मिलेगा। उसके बाद दलील तवक्कुल कौलहु तआला, तवक्कुल यानी भरोसा करना, ये भी एक इबादत है। इसकी दलील क्या है? वअलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ही भरोसा करो अगर तुम क्या हो? मोमिन हो। अगर तुम मोमिन हो तो भरोसा तुम्हारा, एतमाद तुम्हारा, तवक्कुल तुम्हारा किस पर होना चाहिए? अल्लाह रब्बुल आलमीन पर होना चाहिए। तवक्कुल किसे कहते हैं? कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा करना असबाब इख्तियार करते हुए, असबाब इख्तियार करते हुए ये अकीदा रखकर कि इन असबाब में तातीर पैदा करने वाली जात अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। अगर अल्लाह ताला ने तातीर पैदा की तो ये असबाब हमें नफा पहुंचा सकते हैं, तासीर पैदा नहीं की तो ये असबाब हमें नफा नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मसलन आग के अंदर जलाने की तासीर मौजूद है या नहीं है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग के अंदर डाला गया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तासीर पैदा नहीं की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नुकसान ये आग नहीं पहुंचा सकी। तो जो सबब हो उसके अंदर अल्लाह ताला ने तासीर पैदा की तो वो सबब नफा या नुकसान पहुंचा सकता है। अल्लाह ताला ने उस सबब के अंदर तासीर पैदा नहीं की, कोई नफा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। एक बीमार शख्स इलाज इख्तियार करता है, डॉक्टर के पास जाता है, दवा लेता है, अगर अल्लाह पर उसका भरोसा होगा तो इसे फकत सबब मानेगा कि यह सबब है और इस सबब के अंदर तासीर पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह ताला है। अगर अल्लाह ताला ने इस सबब में तासीर पैदा किया तो यह दवा हमें फायदा पहुंचा सकती है, अल्लाह ने तासीर पैदा नहीं किया तो यह सबब हमें फायदा नहीं पहुंचा सकता। जो असबाब दुनिया में मौजूद हैं नफा पहुंचाने या नुकसान पहुंचाने वाले, वो कुल तीन तरह के हैं। इस मसले को गौर से समझें। बहुत सारे लोग इस इबादत को या बल्कि दुनिया क्या दीन के इन बुनियादी मसाइल को सही तरीके से ना समझने की वजह से बहुत सारे ज़हनी इश्कालात के शिकार रहते हैं। जो असबाब दुनिया में पाए जाते हैं वो कुल कितने तरह के हैं?
तीन तरह के हैं, एक है यकीनी सबब और एक है जन्ने गालिब, यानी अक्सर व बेशतर ये नफा पहुंचाने वाले या नुकसान पहुंचाने वाले हैं, और तीसरी किस्म है मौहूम सबब, जहन के अंदर बस एक वहम है और उस वहम के पीछे भाग रहे हैं, वो हकीकत से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। कुल तीन तरह के असबाब दुनिया में पाए जाते हैं। जो यकीनी असबाब है, इन असबाब को छोड़ना तवक्कुल नहीं है, इन असबाब को छोड़ना तवक्कुल नहीं है, बल्कि इन असबाब का इख्तियार करना ही ऐन तवक्कुल है। मसलन भूख मिटाने के लिए खाना खाना, प्यास मिटाने के लिए पानी पीना यकीनी सबब है। कोई प्यासा है, भूखा है, वो कह रहा है कि मुझे अल्लाह पर भरोसा, अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे प्यास को मिटा देगा, और पानी नहीं पी रहा है, तो उसे क्या कहा जाएगा? अल्लाह पर भरोसा कर रहा है या मजरूर और पागल है? शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने अल वासिता बैन अल हक वल खल्क तकरीबन 20 सफे की एक किताब है, पतली सी, बहुत ही अहम और बहुत ही नफा बख्श किताब, उसके अंदर बयान करते हैं कि अगर कोई इस तरह के असबाब को तर्क कर दे तो इसे तवक्कुल नहीं कहते हैं, इसे जुनून कहते हैं, वो पागल है। किसी को औलाद की ख्वाहिश है, बड़ी ख्वाहिश है कि मेरे भी बाल बच्चे हो, ठीक है, लेकिन शादी नहीं कर रहा और कह रहा अल्लाह पर मेरा भरोसा है, अल्लाह ताला मुझे आला औलाद करेगा, लेकिन सबब इख्तियार नहीं कर रहा, क्या कहा जाएगा? अल्लाह पर भरोसा कर रहा है, दुनिया वाले भी कहेंगे कि बड़ा पागल आदमी है, शादी नहीं कर रहा है और औलाद की ख्वाहिश पाले हुई है और कह रहा है कि मेरा अल्लाह पर भरोसा है, इसको भरोसा कहते हैं? ये भरोसा नहीं है। कोई कह रहा अल्लाह पर मेरा बड़ा भरोसा है, मैदान जिहाद में जाके कूद गया, निहत्था है, कुछ हाथ में नहीं है, और कहे मेरा अल्लाह पर भरोसा है, ये भरोसा है? दुनिया के अंदर एक आम उसूल समझ लें, अल्लाह पर सबसे ज्यादा भरोसा करने वाले कौन थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद किया है, निहत्थे जिहाद किया, गज़वे क्या कहते हैं कि हिजरत के सफर में जब निकलना हुआ तो गारे सौर में जाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुपे। गारे सौर कहां है? ये मदीना के रास्ते में नहीं, मक्का से निकलने के बाद अल्लाह के रसूल मदीना जाने वाले थे, उस रास्ते पर नहीं गए, ऑपोजिट साइड, दूसरी तरफ, मक्का का रास्ता इस तरफ से निकल रहा है, दूसरी तरफ अल्लाह के रसूल गए, क्योंकि सब इसी तरफ क्या करने वाले हैं? पीछा करने वाले हैं। दूसरी तरफ गए और जाके गारे सौर में अल्लाह के रसूल ने पनाह ली, तीन रात तक मुसलसल वहीं पर रहे। इसे कहते हैं सबब इख्तियार करना। तो सबब छोड़ देना तवक्कुल नहीं है, खुसूसन इस तरह के असबाब। एक साहब अल्लाह के रसूल के पास आए, पूछा कि अल्लाह के रसूल मेरे पास ऊंटनी है, उसे बांध कर अल्लाह पर भरोसा करूं या खुला छोड़ दूं और कहूं कि मेरा अल्लाह पर भरोसा है? अल्लाह के रसूल ने क्या सिखाया उसे? तवक्कुल किसे कहते हैं? बहुत अजीम हदीस है तवक्कुल का माना समझने के लिए। अल्लाह के रसूल ने कहा कि पहले उसे बांधो, उसके बाद अल्लाह पर भरोसा करो, तो इसे कहते हैं तवक्कुल। तो जो यकीनी असबाब है, इन असबाब को छोड़ना तवक्कुल नहीं है। एक तालिबे इल्म स्टूडेंट क्लास छोड़कर खर्राटे मारकर सो रहा है अपने रूम में और कह रहा है पहली पोजीशन आएगी, अल्लाह पर मेरा भरोसा है, इसको भरोसा कहते हैं? दुनिया का कोई भी शख्स इसे भरोसा नहीं मानेगा, तो ये भरोसा नहीं है, ये अल्लाह पर तवक्कुल नहीं है। दूसरी किस्म क्या है? जन्ने गालिब, वो सबब क्या है? अक्सर व बेशतर देखा जाता है कि इससे फायदा हासिल होता है या नुकसान होता है। इन असबाब को इख्तियार करना तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। जैसे कि इलाज इख्तियार करना, कोई बीमार पड़ा है डॉक्टर के पास जाए दवा ले, ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है, ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। अगर तवक्कुल के खिलाफ होता तो अल्लाह के रसूल सबसे पहले इसे छोड़ने वाले होते। हालांकि खुद अल्लाह के रसूल ने खुद इलाज किया है, इलाज के लिए कहा भी है, और सहाबा इकराम ने आपके सामने इलाज किया है तो कभी मना भी नहीं किया। पता क्या चला कि इन असबाब को इख्तियार करना तवक्कुल के खिलाफ नहीं है, लेकिन ये यकीनी सबब नहीं है। कोई कह सकता है किसी डॉक्टर के पास जाकर उसे शफा मिल ही जाएगी उसकी दवा खाने से? यकीन नहीं कर सकता, लेकिन अक्सर व बेशतर होता यही है कि इलाज इख्तियार करने की वजह से शफा मिलती है। तो इसको कहते हैं जन्ने गालिब, ये असबाब ऐसे हैं जो जन्ने गालिब है कि इंशाल्लाह फायदा पहुंचाने वाले या नुकसान पहुंचाने वाले हैं।
तो इन असबाब को छोड़ना भी तवक्कुल नहीं है। तीसरी किस्म है वहमी सबब, सिर्फ जहन का वहम है, हकीकत की दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं, ना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर कोई तासीर रखी है और ना हकीकत में कोई अकलमंद शख्स इसे सबब मान सकता है। मसलन कोई बीमार पड़ा और किसी नजूमी काहिन के पास गया, उसने कहा एक धागा देता हूं बांध लो तुम्हारी तमाम बीमारी सही हो जाएगी। इख्तियार करते नहीं करते इस तरह का सबब लोग, क्या कहा जाएगा इस तरह का सबब इख्तियार करना जायज है? तवक्कुल है ये, बांध दिया और कहे कि मेरा अल्लाह पर भरोसा है, इस जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे फायदा देगा, ये तवक्कुल नहीं है, तवक्कुल के खिलाफ है ये अकल। और इस तरह के वहमी असबाब बेशुमार है दुनिया के अंदर, अपने गर्दो पेश में आप नजर दौड़ाएं, बेशुमार लोगों को पाएंगे जो इस तरह के असबाब को इख्तियार करते हैं। ये जायज नहीं है, या तो ये हराम होंगे या अलल अकल नाजायज होंगे। तो कुल तीन किस्में हैं असबाब की। तो तवक्कुल किसे कहते हैं? अल्लाह पर भरोसा करना असबाब इख्तियार करते हुए, नीज ये अकीदा रखना कि इन असबाब में तासीर पैदा करने वाली जात अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, अल्लाह ताला ने तासीर पैदा की फायदा पहुंचेगा, तासीर पैदा नहीं की फायदा नहीं पहुंचेगा। हमने पूरी तैयारी की लेकिन अल्लाह ताला ने तासीर उसमें पैदा नहीं की, कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। अल्लाह ने अगर तासीर पैदा की तो इंशाल्लाह फायदा पहुंचेगा। तो ये अकीदा रखते हुए असबाब अगर कोई इख्तियार कर रहा है तो ये ऐन तवक्कुल है और ये बहुत बड़ी इबादत है, ये बहुत बड़ी इबादत है। तो उसी का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें हुक्म दिया है, क्या फरमाया? वअलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन, कि अल्लाह पर तुम तवक्कुल करो, भरोसा करो अगर तुम मुमिन हो। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी जगह फरमाया वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए काफी हो जाता है। उसके बाद वदलील रगबती वर्रहबती वल्खुशूई कौलुहु तआला, रगबत रहबत और खुशू की दलीलें, तीन इबादतों का मुसलसल तज़किरा किया और तीनों की दलील एक ही आयत के अंदर चूंकि मौजूद है इसलिए उस आयत का तज़किरा फरमाया मुसन्निफ ने, इन्नहुम कानु युसारिउना फिल खैरात वयदउना रगबा वरहबा वकानु लना खाशिईन, कि ये लोग नेकी के कामों में क्या करते हैं, एक दूसरे पर सबकत करते हैं, वयदउना रगबा वरहबा, और ये रगबत के साथ और खौफ के साथ हमें पुकारते हैं, हमारी इबादत करते हैं रगबत के साथ रहबत के साथ, और हमारे आगे ये झुके हुए रहते हैं, खुशू खुदू इख्तियार करते हैं। तो तीन इबादतों का तज़किरा किया, रगबत करना अल्लाह रब्बुल आलमीन के जन्नत की बड़ी रगबत है दिल के अंदर, ये क्या है? इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब और जहन्नम से डरना, और इस डर की बिना पर अगर आंखों से जारो कतार आंसू जारी हो जाए बहुत अजीम इबादत है। बल्कि अल्लाह के रसूल ने एक हदीस में फरमाया कि अगर कोई तन्हाई में अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर कर उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाए तो कयामत के दिन जिन सात किस्म के लोगों अल्लाह रब्बुल आलमीन साये में जगह देगा उनमें से एक ये बंदा भी है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के आजाब से डर कर जिसके आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी इबादत है। वकानु लना खाशिईन, और ये हमारे लिए खुशू खुदू इख्तियार करने वाले होते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इबादत करना खुशू खुदू के साथ तकब्बुर के खिलाफ है, ये तकब्बुर को अल्लाह पसंद नहीं करता और खुशू खुदू को अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत महबूब जानता है, तो ये एक इबादत है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे क्या फरमाया? वह दलील उल खशिया, और खशियत की दलील फला तख्शौ वख्शौनी, उनसे ना डरो मुझसे डरो, तो ये डरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए एक इबादत है। वह दलील उल इनाबा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ पलटना, इनाबा कहते हैं अल्लाह ताला की तरफ पलटना, ये भी एक इबादत है। उसकी दलील क्या है? अल्लाह ताला का इरशाद है वह अनीबू इला रब्बिकुम व अस्लिमू लहू, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ पलट आओ और उसी के लिए मुतीउ फरमा बरदार बन जाओ, तो एक इबादत है अल्लाह ताला की तरफ पलटना, यानी गुनाह किसी से सरजद हो जाए तो अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, पलट आए फिर नेकी की तरफ।
तौबा करे, इस्तिगफार करे, तो इसको कहते हैं अल्लाह की तरफ पलटना। और ये पलटना अल्लाह की तरफ ये क्या है, बहुत बड़ी इबादत है। ودليل الاستعانة قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين استعانت کی دلیل مدد طلب کرنا ایک عبادت ہے اور یہ عبادت صرف اور صرف کس سے طلب کی جا سکتی ہے کس کے لیے کی جا سکتی ہے صرف اللہ رب العالمین کے لیے اللہ کے علاوہ کسی سے مدد طلب کرنا کسی کو پکارنا یہ کیا ہے یہ شرک کے زمرے میں داخل ہو جائے گا بعض لوگ بڑے اشکالات پیدا کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی سے ہم کچھ طلب کریں تو شرک ہو جائے گا اللہ سے طلب کرنا عبادت ہے اور دوسروں سے طلب کرنا کیا ہے غیر اللہ سے طلب کرنا شرک ہے اگر کسی سے ہم نے کہا کہ فلاں کتاب اٹھا کے دیں تو ہم نے تو طلب کیا اس سے نا ہم نے اس سے طلب کیا ہم نے اس سے مدد مانگی ایک شخص بھوکا ہے بچے بیمار ہیں علاج کے لیے پیسہ نہیں ہے لوگوں کے سامنے آ کر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم محتاج ہیں آپ لوگ ہماری مدد کریں تو تعاون طلب کر رہا ہے تو استعانت کو ابھی آپ نے کہا کہ اللہ کے سوا کسی دوسرے سے طلب کرنا کیا ہے شرک ہے تب تو سب مشرک ہو گئے تو کیا حقیقت میں ایسا ہی ہے اس کے اصول و ضابطے ہیں یہ جتنی عبادتیں گزری ہیں یہ سب اصول و ضابطے کی روشنی میں سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ ذہن میں کوئی اشکال نہ رہے مختصر طور پر یہ سمجھ لیں کہ جن سے آپ طلب کر رہے ہیں کوئی بھی مدد اگر وہ زندہ نہیں ہے دنیاوی زندگی ختم ہو چکی ہے تو ایسے شخص سے کچھ بھی طلب کرنا چھوٹی سے چھوٹی چیز طلب کرنا شرک ہے جس کی دنیاوی زندگی ختم ہو چکی ہے اس سے چھوٹی سے چھوٹی کوئی چیز طلب کرنا چاہے اس کے سامنے قبر کے پاس جا کر طلب کرے یا 200-400 کلومیٹر دور بیٹھے ہوئے طلب کرے چاہے ایک چھوٹی سی سوئی طلب کرے یا لاکھوں کروڑوں طلب کرے بیٹا طلب کرے کچھ بھی طلب کرے کچھ بھی طلب کرنا علل اطلاق شرک ہے دوسری قسم کیا ہے مردہ سے نہیں زندہ سے طلب کر رہا دو قسمیں ہوں گی یا تو مردہ سے طلب کر رہا ہے یا زندہ سے مردہ سے کچھ بھی طلب کرنا شرک ہے اگر زندہ ہے تو پھر اس کی دو قسمیں ہیں آپ کے سامنے موجود ہے یا غائب ہے اگر غائب ہے آپ کے سامنے موجود نہیں ہے تو اس سے کچھ بھی طلب کرنا یہ بھی شرک ہے کیونکہ یہ صفت فقط اللہ رب العالمین کے پاس ہے دل کے اندر کھٹکنے والی باتوں کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے اور سننے کی طاقت اس کے پاس ہے مخلوق کے پاس یہ طاقت اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ہے اس لیے کوئی شخص سامنے موجود نہ ہو دور ہو تو اس سے کچھ بھی طلب کرنا کیا ہوگا شرک ہوگا دوسری قسم کے سامنے موجود ہو اگر کوئی شخص سامنے موجود ہو تو اس کی بھی دو قسمیں ہیں سامنے موجود ہو اس کی بھی دو قسمیں ہیں ایسی چیز طلب کرنا جو فقط اللہ کے اختیار میں ہے اللہ کے علاوہ مخلوق کے اختیار میں نہیں ہے مثلا بیٹا طلب کرنا بیماری سے شفا طلب کرنا بارش طلب کرنا بہت زیادہ گرمی ہو رہی ہے کسی کے پاس جائیں وہ زندہ ہے آپ کے سامنے کھڑا ہے ذرا بارش نازل کر دیں یہ کہنا اس کے اختیار میں ہے یہ تو جو اللہ کے اختیار میں فقط ہے المخلوق کے اختیار میں نہیں ہے یہ کسی مخلوق سے طلب کرنا گرچہ زندہ ہو گرچہ آپ کے سامنے کھڑا ہو میرے بچے نہیں ہو رہی ہیں آپ بچے دے دیں کوئی اگر اس طرح کسی مخلوق سے کہے تو وہ بھی کیا ہے شرک کے دائرے میں آئے گا دوسری قسم زندہ ہے سامنے کھڑا ہے ایسی چیز طلب کرنا جو مخلوق کے اختیار میں ہے اس میں کوئی حرج نہیں یہ جائز ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ جائز ہے جس نبی پر یہ آیت نازل ہوئی اسی نبی نے صحابہ اکرام سے بہت ساری چیزیں طلب کی لیکن کون سی چیزیں طلب کی جو مخلوق کے اختیار میں ہے جو مخلوق کے اختیار میں ہے اس لیے اس آیت کو اللہ کے رسول سے بہتر کوئی سمجھنے والا ہے نہیں ہے اس لیے اس آیت کو شریعت کے اصول کے تحت سمجھنے کی ضرورت ہے تو اگر اس اصول کو سامنے رکھے تو دنیا کا کوئی شخص آپ کو ہی نہیں کر سکتا اس راستے سے شرک کے اندر آپ کو نہیں لے آ سکتا بہت سارے لوگ جو قبروں سے مانگتے ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے وہ کہتے ہیں غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے آپ بھی تو اپنے بچوں سے بہت ساری چیزیں مانگتے ہیں بیوی سے مانگتے کھانا لاؤ تو یہ بھی شرک ہے تو اس طریقے سے وہ شبہات پیدا کرتے ہیں حالانکہ دنیا کا کوئی بھی عقل مند شرک نہیں کر سکتا تو یہ اقسام ہے
उसके बाद क्या फरमाया, वो दलील उल इस्तियादत कौलहु तआला, इस्तियादा यानी पनाह तलब करना, जैसे अऊजु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम कहता है ना, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत है जिस पर इंसान को नेकी मिलेगी। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कुल अऊजु बिरब्बिल फलक, इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है कुल अऊजु बिरब्बिन नास, कह दो कि मैं पनाह तलब करता हूं किससे, शैतान रजीम से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो तमाम इंसानों का रब है। इसी तरह वदैनिल इस्तिगाथत कौलहु तआला, इस्तिगाथा यानी गौस तलब करना, मदद तलब करना। इसकी दलील इस तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम, कि जब तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद तलब कर रहे थे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारी मदद की जंग बदर के मौके पर। वह दलील ज़बह कौलहु तआला, और ज़बह की दलील कि ये एक इबादत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरी नमाज और मेरा ज़बह करना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, ये सब के सब, इसी तरह मेरा जीना मेरा मरना, ये सब के सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, ला शरीक लह, उसके कोई शरीक व साझी नहीं। और सुन्नत सुन्नत से उसकी दलील है लअनल्लाहु मन ज़बहा लिग़ैरिल्लाह, कि अल्लाह के अलावा जो कोई गैरुल्लाह के लिए ज़बह करे उस पर अल्लाह की लानत हो। ये दलील है कि ये एक इबादत है, और इस इबादत को दूसरे के लिए अंजाम देना ये क्या है, शिर्क है। और आखिरी इबादत नज़्र है, يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है कि ये नजर को पूरा करते हैं और उस दिन से डरते हैं जिसका शर बहुत फैला हुआ है, जिसकी आफत और जिसका शर बहुत फैला हुआ है। आखिर में जो दो इबादतें मुसन्निफ ने जिक्र की है, एक ज़बह और दूसरी नजर, ज़बह से मुराद कौन सा ज़बह है, जो इबादत है वो ज़बह मुराद है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इबादत के तौर पर मशरू करा दिया है, और वो बहीमतुल अनाम का ज़बह करना है, गाय का, ऊंट का, बकरे का, घोड़े का, घोड़े का भी नहीं, ये बहीमतुल अनाम में जिनकी इबादत को अल्लाह रब्बुल, जिनके ज़बह को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इबादत करार दिया है, सिर्फ वही ज़बह यहां मुराद है। मसलन दोनों में फर्क क्या है, ये फर्क इस तरह आप समझिए, अगर कोई शख्स मुर्गी ज़बह करता है बतौर इबादत के, इस मुर्गी को ज़बह करके मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकर्रुब हासिल करना चाहता हूं, तो ये इबादत नहीं होगी, ये इबादत नहीं होगी, क्योंकि इस जानवर के ज़बह करने को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इबादत करार नहीं दिया है। समझ रहे हैं, इस जानवर के ज़बह करने को अल्लाह ताला ने इबादत करार नहीं दिया है। किसके ज़बह को अल्लाह ने इबादत करार दिया है, खास जानवर के, जिसको बहीमतुल अनाम अल्लाह ताला ने कहा, सिर्फ वही इबादत होगी। लेकिन अगर कोई शख्स बतौर इबादत इसी को गैरुल्लाह के लिए करे तो उसे शिर्क कहा जाएगा। मसलन अभी हमने कहा कि कोई मुर्गी बत्तख वगैरह ज़बह करे अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, इबादत होगी ये, इबादत नहीं होगी। लेकिन गैरुल्लाह के लिए ज़बह करे तो किसी कब्र पर जाकर किसी मुर्गी का चढ़ा चढ़ाए तो ये शिर्क वगैरह ही होगा, शिर्क जरूर हो जाएगा ये, क्योंकि वो उसे इबादत के तौर पर अंजाम दे रहा, इसलिए शिर्क के अंदर दाखिल हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला के लिए अगर ज़बह करे कोई मुर्गी को, ये इबादत नहीं होगी, तो ये मुस्तकिल इबादत नहीं है। अलबत्ता इस मुर्गी को इबादत के जुमने में दूसरे तरीके से शामिल कर सकता है, कैसे, ज़बह करने के बाद उसका गोश्त क्या करे, सदका कर दे, तो इस तरीके से इबादत के अंदर वो शामिल हो सकता है, तो मुस्तकिल इबादत नहीं है। एक दूसरी मिसाल से समझें, जैसे सजदा है ये मुस्तकिल इबादत है, लेकिन रुकू मुस्तकिल इबादत नहीं है, नमाज के अंदर जो रुकू करते हैं वो इबादत है। लेकिन कोई कहे कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करना चाहता हूं सिर्फ रुकू करके, तो इबादत नहीं होगी, समझ रहे हैं। लेकिन सजदा मुस्तकिल इबादत है, सजदा ये मुस्तकिल इबादत है, कोई कुरान पढ़ रहा है सजदा करे,
अल्लाह रब्बुल आलमीन की कोई नेमत उसे हासिल हुई शुक्राने के तौर पर सजदा करे, ये मुस्तकिल इबादत है। जैसे सही करना मुस्तकिल इबादत नहीं है, लेकिन तवाफ करना मुस्तकिल इबादत है। लेकिन उमरा कर रहा है कोई तो सही करेगा, उस वक्त इबादत मानी जाएगी। तो जुज़्वी तौर पर इबादत है वो, लेकिन मुस्तकिल तौर पर कोई कहे मैं सिर्फ सही करूंगा, इबादत नहीं होगी। तो ज़बह करना, जिन जानवरों की इबादत, ज़बह को अल्लाह ने इबादत करार दिया है, उनकी इबादत यहां मुराद है, उनको ज़बह करना यहां पर क्या है मुराद है। इसी तरह नजर की बात है, आखिरी इबादत जो 14वें नंबर की इबादत है वो नजर है। तो ये नजर इब्तिदाअन रखना मकरूह है, शरीयत के अंदर नजर रखने की तरगीब नहीं दी गई है, इससे मना किया गया है। बल्कि एक हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि नजर की वजह से तकदीर के अंदर तब्दीली होने नहीं होती, बस बखील का माल कुछ अल्लाह के रास्ते में निकल जाता है। तो नजर की वजह से कोई ये समझे कि मैं नजर मानू कि अल्लाह ताला ने अगर मुझे इम्तिहान में पहली पोजिशन ला दिया, मिल गई मुझे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में 100 रुपया मैं सदका करूंगा, और वो ये समझ रहा है कि इस तरह मैं सदका करूं तो मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन इस 100 रुपये के बदले पहली पोजीशन दे देगा, ये उसकी खाम ख्याली है। नजर की वजह से तकदीर नहीं बदलती है, नजर की वजह से तकदीर नहीं बदलती है, बस इससे ये होता है अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इन्मा युस्तखरजु बिही मिनल बखील, बखील ऐसे अपनी तरफ से अल्लाह के रास्ते में तो कभी सदका करता नहीं, तो इस रास्ते से कुछ निकल जाता है। तो ये नजर मानना मकरूह अमल है, अल्लाह के रसूल ने मना किया है नजर मानने से। लेकिन अगर कोई नजर मान लिया, दोनों में फर्क है, इब्तिदा नजर मानना अच्छा अमल नहीं है, मकरूह है, लेकिन अगर किसी ने नजर मान लिया तो उसे पूरा करना वाजिब है, उसे पूरा करना वाजिब है। नजर की बहुत सारी किस्में हैं, तकरीबन 7 किस्में हैं, उन तफसील के साथ बयान करने के लिए अलग से वक्त चाहिए। इंशाल्लाह जो हमने मुख्तसरन बयान किया, उम्मीद की इंशाल्लाह ये इतना काफी होगा। आज का सबक कुछ लंबा हो गया, इसलिए माजरत खा हूं, क्योंकि इस बाब को यहीं खत्म करना था। इंशाल्लाह आज हम ये उसूलुस सलाता है ना, दीन के 3 बुनियादी मसाइल, तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले मसले से हम फारिग हुए। इंशाल्लाह आइंदा दर्स जो होगा, अगला दर्स जो हमारा होगा, तो इसमें हम दूसरा असल, दूसरी जो बुनियाद है दीन, वमा दीनु, तुम्हारा दीन क्या है, जो कब्र के अंदर सवाल किया जाएगा, इंशाल्लाह अगले दर्स से हम वहां से पढ़ना शुरू करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन तौफीक अता फरमाए, और जो हमने यहाँ पर वक्त दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिस अपनी रजा के लिए हमारे इस अमल को कबूल फरमा ले। आमीन तकबल रब्बुल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। जी उनसे डरने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तरीका सिखाया है जिन और शैतान से हिफाजत का, वो तरीका इख्तियार करें। जिन और शैतान से डरना 2 तरीके से हो सकता है, ठीक है, एक तरीका कि वो हमें जिस्मानी तौर पर कोई नुकसान पहुंचा देगा, जैसे मसलन कोई शख्स अकेले रात को कब्र की जियारत करने के लिए जाए तो घबराता है, नहीं घबराता, हो सकता है कोई जिन शैतान आ जाए और मुझे पकड़ ले, तो ये जो डर है ये शिर्क नहीं है, ठीक है। लेकिन इस डर का असर अगर उस पर जाहिर हुआ इस तौर पर कि एक जानवर साथ में ले जा रहा है कब्रिस्तान में दाखिल होने से पहले, उसको उस जिन के नाम पर जबह कर रहा है कि इससे जिन खुश हो जाएगा और मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो ये शिर्क हो जाएगा। उसका जो असर है, अगर असर इस तौर पर जाहिर होगा तो क्या होगा, वो शिर्क के अंदर दाखिल हो जाएगा। उससे बचने का रास्ता क्या है, जो अजगार है सुबह शाम के अजगार हो, यानी दिन भर हम जो मुख्तलिफ अवकात में मुख्तलिफ दुआएं पढ़ते हैं, अभी मस्जिद में दाखिल हुए दुआ पढ़े या नहीं पढ़े, मस्जिद से बाहर निकलेंगे दुआ पढ़ेंगे, हम्माम में जाते हैं दुआ पढ़ते हैं, निकलते हैं दुआ पढ़ते हैं, ठीक है, खाना खाते हैं उससे पहले दुआ है, खाना खाने के बाद दुआ है, बिस्तर पर जाएंगे उसके लिए दुआ है, बीवी के साथ हम बिस्तर ही उसके लिए दुआ है, अलगरज मुख्तलिफ अवकात में सुबह शाम बहुत सारी दुआओं की शरीयत ने हमें तालीम दी है। इन तमाम दुआओं पर आप गौर करें
तो एक चीज कॉमन पाएंगे, मुश्तरक पाएंगे, तकरीबन हर दुआ में मौजूद है, वो क्या है? शैतान से हिफाजत की दुआ, शैतान से हिफाजत की दुआ। हम्माम में दाखिल होते हैं, क्या कहते हैं? अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अल-खुबुथ वल-खबाइथ, सरकश जिन और जिन्नियों से अल्लाह तू मेरी, मैं तेरी पनाह मांगता हूं। तो जिनों से हिफाजत की दुआ इंसान मांगता है, सोने के लिए जाता है, उसके अज़कार हैं। हदीस के अंदर आता है कि सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़कर जो सोता है, अल्लाह ताला एक फरिश्ता मुकर्रर कर देता है जो सुबह तक उसकी शैतान से हिफाजत करते रहता है। शैतान से हिफाजत हुई, बीवी के साथ हम बिस्तरी करने के लिए जाए, शरीयत ने उसकी तालीम दी, उसमें भी क्या है? शैतान से हिफाजत की दुआ है। तो हर दुआ के अंदर तकरीबन आप ये चीज पाएंगे कि शैतान से हिफाजत। तो उस शैतान से बचने के लिए हमारे पास हथियार है, उस हथियार का इस्तेमाल करें, कोई नुकसान नहीं पहुंचाने वाला। ये इबादत भी है, ये इबादत भी है साथ में, और उससे हिफाजत भी है।